माँ कहती थी मेरी अहमियत शादी के बाद समझ आएगी, और मैं हंस देती थी हर बार। सोचती थी माँ भी ना बस यूं ही समझाती है, डराती है। पर आज जब खुद की थाली में खाना परोसते समय कोई आवाज नहीं आती, थोड़ा और ले ले, इतना कम क्यों खा रही है, जब बुखार में भी खुद ही पानी पीना पड़ता है और कोई माथा छू कर ये नहीं कहता ठीक है तू, तब समझ आती है कि माँ सिर्फ एक रिश्ता नहीं, माँ आदत